हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आज हम फिर लेकर आ गए हैं बेस्ट अमेजिंग फैक्ट। तो चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं शुरू। दोस्तों क्या आपको पता है बाइक बंद होते ही उसमें से टक टक की आवाज़ क्यों आती है? तो चलिए इसके बारे में हम जानते हैं और आपको बताते हैं। बाइक से निकलने वाले धुएं हानिकारक तत्व होते हैं। इनमें से एक है कार्बन मोनोऑक्साइड। इसके साथ ही इसमें हाइड्रोकार्बन और नाइट्रोजन ऑक्साइड भी होता है। वैसे प्रदूषण या अम्लीय वर्षा का कारण बनता है। इस वजह से बाइक के साइलेंसर में कैटालिटिक कन्वर्टर लगाया जाता है। यह कन्वर्टर इन हानिकारक तत्वों से रिएक्ट कर कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट करता है। ऐसे में जब आप बाइक चलाते हैं तो साइलेंसर के गर्म होने पर कन्वर्टर के अंदर की पाइप भी गर्म हो जाती है और यह गर्म होकर फैल जाता है। इसके बाद जब लंबे समय तक गाड़ी चलाने के बाद जब आप गाड़ी को बंद करते हो तो ये पाइप भी ठंडा होता है और धीरे धीरे सिकुड़ने लगता है। चूंकि अलग अलग परतें अलग अलग दरों पर ठंडी होती हैं, वे वोल्ट के क्लैंपिंग लोड के बावजूद एक दूसरे के खिलाफ रगड़ते हैं। जब इंजन चल रहा होता है और कैटालिटिक कन्वर्टर को काफी उच्च ताप पर इसके माध्यम से चलाने वाली गैस के अधीन किया जा रहा होता है। जब इंजन चल रहा होता है और कैटालिटिक कन्वर्टर को काफी उच्च ताप पर इसके माध्यम से चलने वाली निकासी गैसों के अधीन किया जा रहा होता है तो यह फैल जाता है और आपको इंजन को ठंडा करने का मौका नहीं मिलता है। इस प्रोसेस की वजह से टिक टिक की आवाज आती है। ऐसे में घबराने की कोई जरूरत नहीं है, वे इंजन ठीक रहता है। तो दोस्तों अमेजिंग फैक्ट आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, ताकि ऐसी ही फैक्ट से रिलेटेड वीडियो या जानकारी से रिलेटेड वीडियो डालूं तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो गाइस मिलते हैं ऐसी ही फैक्ट से रिलेटेड वीडियो लेकर या जानकारी से रिलेटेड वीडियो लेकर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।